पधारिए हमारे देश। मैं अभी ढलते हुए सूरज को देख रहा था, और ढलते हुए सूरज को जब भी देखते हो तो बॉस एक चीज़ की याद आती है, और वो चीज़ है गर्मा गर्म चाय की प्याली। तो आओ चाय पीते हैं। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो आज हम बात करने वाले हैं टिफ़िन बॉक्सेस के बारे में। जी हाँ, डब्बा। जैसे कि आप जानते हैं, टिफ़िन काफ़ी तरह के होते हैं। प्लास्टिक का होता है, मेटल का होता है और ग्लास का होता है। तो मैं आपको अलग अलग तरह के टिफ़िन दिखाऊंगा और उनके एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस के बारे में बताऊंगा, जो कि आपको, आपके बच्चों के लिए, आपके हस्बैंड के लिए, आपके पेरेंट्स के लिए, आपके फैमिली के लिए जानना बहुत ज़रूरी है। तो ये है प्लास्टिक का डब्बा। ये डब्बे की अच्छी क्वालिटी ये होती है कि इसमें ये रबर का एलिमेंट होता है, जिसकी वजह से ये वाटरप्रूफ और लीक प्रूफ हो जाता है। तो अब आपका खाना इसमें लीक प्रूफ है, चाहे वो लिक्विड हो या सॉलिड हो। बट इसका प्रॉब्लम ये है कि ये बनता है प्लास्टिक से। प्लास्टिक हमारे पर्यावरण के लिए, आपकी हेल्थ के लिए, सबके लिए हानिकारक है। तो आपके पास ऑप्शन क्या बचता है? ऑप्शन होता है ये है स्टील का डब्बा, जो आपने देखा होगा आपके फैमिली में, आपके मॉम डैड हर कोई यूज़ करता था। ये टिफ़िन्स बहुत अच्छे हैं सेहत के लिए, क्लीनिंग के लिए भी इजी है। प्रॉब्लम एक ही है, इसमें आप अगर वो तेल वाली सब्ज़ी लेके जाओगे तो हर जगह से तेल बहेगा, आपकी बैग की खुशबू आएगी, आपकी भी खुशबू आएगी तेल की। तीसरा ऑप्शन, ह्यूमन एवोल्यूशन के साथ मेटल के डब्बों का भी एवोल्यूशन हुआ है। तो जैसे मैंने पहले डब्बा दिखाया था, वो माइक्रोवेव में आप नहीं डाल सकते थे। ये डब्बा ये माइक्रोवेव में यूज़ कर सकते हो। इसमें ये माइक्रोवेव के मटेरियल का लेयर होता है। इसका एडवांटेज यही है, ऑफ कोर्स आजकल स्कूल्स में, कॉलेजेस में, सब जगह माइक्रोवेव ओवन्स होते हैं, और आपके बच्चे, आपके फैमिली मेम्बर्स अगर वो खाना लेके जाते हैं तो उसमें ज़रूर गर्म करते हैं। तो ये कन्वीनियंस के हिसाब से दिस इज़ वेरी गुड, प्लस क्लीनिंग वाइज दिस इज़ वेरी गुड। ओनली प्रॉब्लम अगेन विद दिस इज़, इसका जो लिड्स होता है वो 100% लिक्विड प्रूफ नहीं होता, तो जिसकी वजह से लीक होना ही होना है। तो आपके पास लास्ट ऑप्शन बचता है ये है ग्लास का टिफ़िन। तो ये जो ग्लास का टिफ़िन है ये बोरोसिल कंपनी का है, और ये ऐसे लॉक हो जाता है चारों तरफ से हिंजेस से। बात करते हैं इसके एडवांटेजेस के बारे में। तो इसका ये जो लिड है, इसमें ये रबर की कोटिंग दी गई है, जिससे ये लिक्विड प्रूफ और स्पिल प्रूफ हो जाता है। बात करते हैं इसके कंटेनर की। कंटेनर बना हुआ है बोरोसिल ग्लास से। बोरोसिल ग्लास वो कंपनी है जो केमिकल इक्विपमेंट्स को हैंडल करने के लिए, केमिकल्स को हैंडल करने के लिए ग्लास के इक्विपमेंट्स बनाती है। और इसकी वजह से आप अगर इसमें ऑयली खाना या सिट्रस वाला खाना रखेंगे तो वो ज़्यादा देर तक फ्रेश रहेगा। ये ग्लास का कंटेनर होने की वजह से ये माइक्रोवेव सेफ भी है। अब बात करते हैं इसके डिसएडवांटेजेस के बारे में। इसका सबसे बड़ा डिसएडवांटेज ये है कि ये फ्रेजाइल है, इट इज़ मेड आउट ऑफ ग्लास। तो अगर ये गिर गया तो ये टूट जाएगा। और दूसरा इसका सबसे बड़ा डिसएडवांटेज है इसका वेट। अगर आप इसको हर रोज़ कैरी करना चाहेंगे तो ये काफ़ी भारी हो जाएगा। अपार्ट फ्रॉम दैट, अगर आप ये ग्लास कंटेनर चूज़ करते हैं तो मेरे हिसाब से इट इज़ द बेस्ट आपकी हेल्थ के लिए और आपकी फैमिली के हेल्थ के लिए। होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। ऐसे ही लाइफस्टाइल और फन व्लॉग्स के लिए देखते रहिए मेरा चैनल निकितेश व्लॉग्स। प्लीज़ लाइक, कमेंट, शेयर एंड सब्सक्राइब टू माय यूट्यूब चैनल। थैंक यू।